For more Bollywood gossips, hit the bell icon and never miss an update from Moviez Adda. केरला में आए बाढ़ ने बहुत ही भयानक रूप लिया है, जहां कईयों की मौत हो गई तो कई लापता है। ऐसे मौक़ों में हम सबको इस बाढ़ से बचे हुए या घायल हुए उन लोगों की मदद करनी चाहिए। बॉलीवुड ने दिल खोल के केरला के बाढ़ पीड़ित के लिए अपना योगदान किया। अमिताभ बच्चन ने अपना योगदान दिया और साथ ही ट्वीट करके सबको अपने अनुसार हेल्प करने को कहा। फिल्म मेकर प्रियदर्शन और अक्षय कुमार ने अपना योगदान पहले ही चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड को दे दिया। जैकलीन फर्नांडिस ने भी एनजीओ के द्वारा मददगारों को योगदान किया और सभी से यही करने की गुजारिश भी की। शाहरुख की एनजीओ भी केरला में मदद पहुंचने के कार्य में जुटी है। आप भी अपनी इच्छा अनुसार केरला को योगदान दें।